Hi, hello friends, welcome to Pulse Excel. So today in this session we are going to discuss Stern-Volmer equation, which is the part of your photochemistry chapter. So before start with the complete knowledge regarding this chemical equation, means your Stern-Volmer equation, what is the exactly Stern-Volmer plot? First we should understand why it is necessary to study this particular equation into the photochemistry chapter. So these are the actually major two key points that why we are going to be learn the Stern-Volmer equation. So the first reason is that Stern-Volmer equation basically allows us to understand the kinetics of photophysical intermolecular deactivation process. Okay, so from this particular equation we should understand the photophysical intermolecular deactivation process. Okay, and the second one will be, we also gain information about the fluorescence lifetime, okay, excited state deactivation by introducing quenchers and observing the fluorescence intensity as a function of their concentration. Means in short, basically we should also gain the knowledge regarding the fluorescence time and the quantum yield. Okay, so these are the so many terms we are going to be understand by simply by deriving the Stern-Volmer equation. So that is why it is most important equation into the photochemistry chapter. Now when the question is come for the Stern-Volmer equation and the Stern-Volmer plot, these are actually part of what your photochemistry chapter. So there has to be some of the processes, means the fluorescence will be the most important important process will be including in it. So there will be the some of the four terms over here in the theoretical part, which one will be your fluorescence means what. Then second will be the what is the quenching and what is the quenchers. Then third one will be the your internal quenching and the external quenching. So these four terms we have to understand over here in detail, because until and unless if we are not going to be understand these terms, means we don't understand over here the complete derivation part. So first over here student, the things which are going to be derived the Stern-Volmer equation will be the fluorescence. Okay, so fluorescence aap sabko pata hai, fluorescence when we are going to be approach. So fluorescence is basically what your one kind of the radiative process, means where your what molecule which is present into the ground state, when these are going to be excited to the higher excited state level, means excited state from ground state to the excited, when electrons are get jump. So this process actually known as what your absorption. And when in this excited state molecule which is highly unstable again coming back to the ground state level, so whatever the light of the emission will be taking place, those process is known as what your fluorescence. So basically yahan pe kya hota hai, ground state singlet 1, okay, excited state singlet 1, when coming back to the ground state singlet state 1, we can call it as what fluorescence process. So basically this fluorescence process will be your radiative process, okay, which is going to be loss the energy, okay, of an excited state molecule when it going to be drops or coming back to the ground state excited state, coming back to the ground state S1. So we can call it as what your fluorescence process. Okay, now however when we are going to be consider the fluorescence, okay, so these fluorescence we can also stop basically by the two methods. Okay, so to that stop the process of the fluorescence process, when we are going to be stop, so that process is basically known as what your quenching. Okay, I mean we stop an excited molecule. But two process abhi yahan pe kaun se, first term brown wo hum log yahan pe consider karte hain. एक तो यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं स्टूडेंट, दैट इन दिस प्रोसेस द फोटो एक्टिवेटेड जो मॉलिक्यूल जो होता है हमारा, विच इज योर एक्साइटेड स्टेट मॉलिक्यूल, ओके, दैट वी कैन डीएक्टिवेटेड, ओके, बाय टू वेज. द फर्स्ट दैट डिसएक्टिवेटेड मॉलिक्यूल, ओके, अंडर गोज द इंटर सिस्टम क्रॉसिंग. अब अंडर द इंटर सिस्टम क्रॉसिंग का मतलब यहाँ पे क्या है, जो हमारा सिंगलेट एक्साइटेड स्टेट, ओके, जो मॉलिक्यूल है दैट इज गोइंग टू बी फर्स्ट कन्वर्टेड इन टू वॉट एक्साइटेड triplet state, and there they lost the energy. Now after losing the energy they again coming back to the ground state. So ye jo process hum log carried out karte use yahan par hum log bolte hai internal quenching. Use yahan par hum log student kya bolte hai, internal quenching. I hope so you should understand. Ab second process how we are going to be stop this deactivation process will be the second method. Ab yahan pe kya hoga, this photo activated molecule, okay, may collide with some quencher molecule. Now some quencher molecule means any another molecule or foreign material of any other molecule which is added from outside, okay, then they are going to be collide with each other and then they transfer the
energy to that particular molecule, and this process actually known as what you are external quenching. What? External quenching. So this is how, these are actually two process. By applying this particular process, you can deactivate the photoactivated molecule and we can stop the fluorescence quenching. So this is how the quenching are going to be very most important. So those are going to be, okay, stop the fluorescence or stop the reactivation. We can call this that substance or molecule quenches, and the process is known as what you are quenching. Now, after understanding the complete what is the basic theoretical part, we now started with the derivation part, means your kinetic scheme. Now, as looking at the kinetic scheme, there has to be your rate law and the rate of the equation comes into the picture, because whenever we are talking about the kinetics, means we are going to be talking about the chemical equation, rate law and the rate of the equation. Okay, so we started with the, so these are the actually basic four chemical equation are most important while we are going to be derive the Stern-Volmer equation. So first of all, yahan pe reaction dekho. Ab some of the book actually mention over here M, aur kuch book mein aapko A diya jayega ya anything. To yahan par A ho ya fir koi letter M ho, the meaning will be the same. So don't confuse with that, student. Ab yahan pe dekh lo. So these are the actually our molecule which absorb the energy, means photon h nu. So by absorbing the energy, okay, absorption when taking place, they are going to be what? Jump from ground state to the excited state level. So yeh aapka excited molecule, ye hua absorption. So this is your first step, jise hum log yahan pe kya bolte hai, activation. Clear hai? So ye hua hamara first mathematical expression. Ab second chemical equation kya hai, that this excited molecule, okay, again coming back to the ground state, okay, by losing the energy or by emit the radiation. मतलब यहाँ पे उन्होंने क्या किया, एमिट द रेडिएशन, दे कमिंग बैक टू द ग्राउंड एनर्जी स्टेट, वी कैन कॉल इट एज अ फ्लोरोसेंस, मींस एक्साइटेड स्टेट सिंगलेट वन कमिंग बैक टू द ग्राउंड स्टेट सिंगलेट वन. तो यह फ्लोरोसेंस. अब थर्ड क्या है पॉसिबिलिटी, व्हाट आई एम सेइंग, दैट क्वेंचिंग पार्ट. अब क्वेंचिंग का प्रोसेस क्या है, दैट वी कैन स्टॉप दिस डीएक्टिवेशन, मीन्स इंटरनल जो है इंटरमोलिकुलर जो डीएक्टिवेशन प्रोसेस है वो स्टॉप करने के लिए हम लोग दो मेथड यहाँ पे अप्लाई करते हैं, एक वो इंटरनल एंड एक्सटर्नल. अब इंटरनल क्वेंचिंग का मतलब यहाँ पर क्या है, द इंटरनल क्वेंचिंग मीन्स द एक्साइटेड सिंगलेट वन, ओके, फर्स्ट कन्वर्टेड इन टू द ट्रिपलेट स्टेट, देर देर लॉस द एनर्जी एंड देन कमिंग बैक टू द ग्राउंड स्टेट. सो वी कैन कॉल इट एज वट इंटरनल क्वेंचिंग. तो यहाँ पे जो भी हमारे अनदर जो रिएक्शन होते हैं अपार्ट फ्रॉम दिस एमिशन ऑफ रेडिएशन, सो दीज आर द दिस रिएक्शन. सो एक्साइटेड स्टेट कमिंग बैक टू द ग्राउंड स्टेट बाय लॉसिंग द एनर्जी इन टू द इंटरनल कन्वर्जन. तो ये वो आपका इंटरनल क्वेंचिंग. इसके लिए यहाँ पे एमिट ऑफ रेडिएशन नहीं, बिकॉज दे लॉस द एनर्जी वेन दे कन्वर्टेड फ्रॉम सिंगलेट वन टू ट्रिपलेट वन, दे लॉस द एनर्जी एंड देन दे कमिंग बैक टू द ग्राउंड स्टेट. सो वी कैन कॉल इट एज वट इंटरनल क्वेंचिंग. अ फोर्थ बहुत जरूरी पार्ट है, व्हाट आई एम सेइंग, दैट एक्सटर्नली वी व्हाट सप्लाई द मॉलिक्यूल. अब यहाँ पे क्या होगा, द क्वेंचर्स. तो यहाँ पे जो हम लोग यूज कर रहे हैं क्वेंचर्स, सो वी कैन सिम्बोलाइज बाय क्यू, सो वी कैन कॉल इट एज अ क्वेंचर. नाउ दिस मॉलिक्यूल, ओके, जस्ट सपोज टू बी कोलाइड विद यूर फोटो एक्टिवेटेड मॉलिक्यूल, ओके. नाउ आफ्टर द रिएक्शन दे लॉस द एनर्जी एंड दे अगेन कमिंग बैक टू द ग्राउंड स्टेट. सो वी कैन कॉल इट एज वॉट, एक्सटर्नल क्वेंचिंग. सो दिस इज हाउ फोर केमिकल रिएक्शन कम इन टू द पिक्चर. अब केमिकल काइनेटिक्स स्टडी कर रहे तो रेट इक्वेशन होगा. अब रेट इक्वेशन आपको पता ही है, हाउ टू राइट डाउन व्हाट इज द रेट लॉ. तो अब फर्स्ट इक्वेशन आप अगर देखते हो एक्टिवेशन के लिए, तो इसके लिए आपका रेट क्या होगा, दैट आर इज इक्वल टू व्हाट, के एब्जॉर्प्शन जो हम लोग यहाँ पे कंसिडर कर रहे हैं, अपॉन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ व्हाट यूर ए मॉलिक्यूल एंड कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच न्यू. ये होगा रेट किसके लिए, फर्स्ट के लिए. इन द सेम वे फ्लोरोसेंस के लिए एक रेट क्या होगा, के वन इज इक्वल टू कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए स्टार, मतलब एक्साइटेड स्टेट मॉलिक्यूल का. यहाँ पे होगा रेट आर इज इक्वल टू अगेन के टू ए स्टार. और सिमिलरली एक्सटर्नल क्वेंचिंग के लिए रेट क्या होगा, आर इज इक्वल टू व्हाट, के थ्री ए स्टार एंड क्वेंचर्स क्यू, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ क्यू. सो दिस इज हाउ सिंपली, आप सबको पता होगा, दिस आर द बेसिक पार्ट, दैट हाउ टू राइट डाउन द आर. नाउ आफ्टर कंप्लीशन ऑफ द योर फर्स्ट स्टेप, द व्हाट प्रोसेसेस आर इंक्लूडिंग इन दिस काइनेटिक स्कीम, after the activation, fluorescence, internal and external quenching, next process will be, now here we are going to be applying the steady state approximation to the photoactivated molecule, then we have this particular equation. Now first question over here, the so many student asking me so many times when I solve the previous video kinetics, that why we have to, ma'am, consider over here the steady state approximation and what is the SSA.
तो यहाँ पे ये बात समझ लो, हम लोग ऐसे से कब अप्लाई करते हैं, जब आपकी कोई भी केमिकल रिएक्शन एक कॉन्जिकेटिव केमिकल रिएक्शन होती है, मीन्स मोर देन वन स्टेप। अब यहाँ पर आप अगर देखोगे, मैंने एक से ज्यादा केमिकल रिएक्शन लिखे, मतलब मोर देन वन स्टेप, एंड दीज आर द कॉन्जिकेटिव केमिकल रिएक्शन। एक के बाद जो दूसरा इन्वॉल्व हो रहा है, देन थर्ड वाला, ये होता है आपका कॉन्जिकेटिव। सो वेन एवर देर विल बी द कॉन्जिकेटिव केमिकल रिएक्शन टाइप वहां पे होता है, तो वहां पे हम लोग स्टेडी स्टेट अप्रोक्सीमेशन यूज करते हैं। सेकेंड थिंग, यहाँ पर हम लोग ये बोल सकते हैं कि जो हमारा इंटरमीडिएट जो होता है, जो एक्टिवेटेड जो हमारा मॉलिक्यूल है, ओके, दैट इज गोइंग टू बी कीपिंग देयर कॉन्सेंट्रेशन रिमेन्स कॉन्स्टेंट। अब कॉन्सेंट्रेशन रिमेन कॉन्स्टेंट का मतलब यहाँ पे क्या होता है कि जो हमारा इंटरमीडिएट यहाँ पे जनरेट होता है ड्यूरिंग द केमिकल रिएक्शन, दे इमीजिएटली कंज्यूम इटसेल्फ, तो उनका जो कॉन्सेंट्रेशन वहां पे नहीं इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज, वो रिमेन्स कॉन्स्टेंट होता है। दैट इज नॉट एक्चुअली कोरिलेट विद द योर रिएक्टेंट मॉलिक्यूल एंड नॉट विद द प्रोडक्ट। ओके, सो दीज आर द सेकेंड रीजन। सो दिस इज हाउ दीज आर द पॉसिबिलिटीज वेयर वी कैन अप्लाई द स्टेडी स्टेट अप्रोक्सीमेशन। आई होप सो यू शुड क्लियर दैट आउट। सो दैट्स व्हाई नाउ आई एम अप्लाइंग द स्टेडी स्टेट अप्रोक्सीमेशन। नाउ अप्लाइंग द स्टेडी स्टेट अप्रोक्सीमेशन, फर्स्ट आई एम गोइंग टू बी ड्रॉ द रेट लॉ। हमारा एक्साइटेड स्टेट मॉलिक्यूल के लिए हम लोग अप्लाई करें, सो डी अपॉन डी टी, तो इसे ही हम लोग समटाइम वी कैन कॉल इट एज अ वॉट, इंटेंसिटी ऑफ लाइट एब्जॉर्ब। ओके, आई ए बी हम लोग इसको समटाइम बोलते हैं, ठीक है। सो ना अप्लाइंग द वॉट स्टेडी स्टेट अप्रोक्सीमेशन टू द फोटो एक्टिवेटेड मॉलिक्यूल, हम लोग क्या करेंगे, अब चारों जो प्रोसेस है हमारे, इसके लिए हम लोग अप्लाई कर रहे हैं, तो सबका रेट लॉ हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, कंबाइन करेंगे। सो लुकिंग एट ओवर हियर, फर्स्ट के अब्सॉर्प्शन ए एच न्यू, सेकेंड के वन, थर्ड के टू एंड थर्ड के थ्री, तो ये सारे जो रेट लॉ है मैंने वहां पे एक साथ लिख दिया। और वन मोर थिंग, यहाँ पे इज इक्वल टू जीरो लिखना मत भूलना, बिकॉज द सो मेनी स्टूडेंट एक्चुअली राइट डाउन द केमिकल इक्वेशन करेक्टली बट दे नॉट मेंशन द जीरो। तो स्टेडी स्टेट अप्रोक्सीमेशन में क्या होता है कि आपका कंप्लीटेड होता है इज इक्वल टू जीरो, वी हैव टू कंसिडर दिस इक्वेशन। ओके, नाउ आफ्टर राइटिंग दिस पर्टिकुलर इक्वेशन, द नेक्स्ट पार्ट विल बी, ओके, व्हाट थिंग्स आर गोइंग टू बी डन इन द नेक्स्ट स्टेप। Now we are going to be consider this rate law is equal to zero. So we are taking the absorption part, differentiate over here, left hand side, and then right hand side goes to is equal to k zero, is side aa jayega. To ye sare terms kya honge, hamare rate law is equal to plus. So now rearranging the equation. Now after getting this is your equation number one, this is your equation number two. Now yaha pe hame next kya karna hai, suppose if the IF, now IF यहाँ पे क्या है, the IF will be the your, it is the intensity of fluorescence, because हम लोग fluorescence study कर रहे हैं बराबर, so fluorescence intensity, so the quantum yield for fluorescence is given by, तो अब quantum yield क्या है हमारा यहाँ पे, so just take a look, so these are the actually what, phi F, मतलब फ्लोरोसेंस। अब यहाँ पे उसको हम लोग क्वेंचर्स के लिए स्टडी कर रहे हैं, बिकॉज वी आर एडिंग द एक्सटर्नल क्वेंचिंग, सो क्यू, दोनों का मतलब वन एंड द सेम, देर विल बी द नो एनी डिफरेंस। सो दीज आर द एक्चुअली व्हाट यू आर रेशियो ऑफ द इंटेंसिटी ऑफ द फ्लोरोसेंस वर्सेस इंटेंसिटी ऑफ द लाइट एब्जॉर्ब, मतलब यहाँ पर हम लोग ये बोल सकते दैट दीज आर द एक्चुअली व्हाट यू आर रेट ऑफ एमिशन, व्हाट वी कैन कॉल इट एज रेट ऑफ एमिशन, और ये आपका है रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन, ठीक है। सो दीज आर द एक्चुअली व्हाट रेशियो ऑफ द योर क्वांटम इट। नाउ व्हाट इज द रेट ऑफ एमिशन आई मस्ट से, तो एमिशन आपका यहाँ पे हो रहा है, सो दीज आर द एक्चुअली व्हाट यू आर एमिशन प्रोसेस एंड दीज आर व्हाट यू आर एब्जॉर्प्शन प्रोसेस, ये तो आपको पता है। तो इससे, इसके रेशियो से हम लोग यहाँ पे क्या डिराइव कर सकते हैं, आपका क्वांटम इट। तो पहले तो इसका रेट क्या है, के वन ए स्टार, सो सी मैंने लिखा। अब एब्जॉर्प्शन आपका क्या है, ए स्टार। अब यहाँ पे एब्जॉर्प्शन जो हम लोग बात करें, एब्जॉर्प्शन का यहाँ पे हम लोगों ने डिराइव किया था आई ए, दिस इज द इंटेंसिटी ऑफ लाइट एब्जॉर्ब, जो हम लोगों ने डिराइव करने के बाद हमें इक्वेशन क्या मिला था, टू। सो नाउ दिस टोटल इक्वेशन टू आई जस्ट सपोज टू राइट डाउन ओवर हियर, ठीक है। तो ये हुआ आपका रेट ऑफ एमिशन, रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन। ना आफ्टर दिस, एज यू कैन सी द ए स्टार, दिस फोटो एक्टिवेटेड मॉलिक्यूल विल बी द कॉमन इन बोथ द रेशियो, सो आई जस्ट सपोज टू टेक द ए स्टार ओवर हियर द कॉमन, देन दिस गेट कैंसल, तो सिर्फ रिमेनिंग बचेगा क्या, यहाँ पर स्टूडेंट के वन डिवाइडेड बाय के वन प्लस के टू प्लस के थ्री एंड द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ कैंसर। सो दिस इज हाउ यू विल गेट अवर क्वेश्चन नंबर थ्री। आई होप सो वन बाय वन यू विल अंडरस्टैंड ऑल द स्टेप। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, स्टेडी स्टेट अप्रोक्सीमेशन को अप्लाई करो, सो द ओवरऑल रेट ऑफ इक्वेशन इज गेट्स इक्वल टू जीरो, देन वी आर गोइंग टू बी कंसिडर दिस एज इज इक्वल टू जीरो, तो ये टर्म यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, ये वाला टर्म इज इक्वल टू की जीरो इस साइड लेंगे, और ये होगा आपका इक्वेशन नंबर टू आफ्टर द रीअरेंजिंग। Then we are consider here the quantum yield, because the quantum yield will be the ratio of the rate of emission divided by the rate of absorption, applying A star इसमें से common निकाला, get cancel, and then we will get equation 3। I hope से यहाँ तक clear है।
अब लोग हम लोग फर्दर स्टडी करते हैं। अब ये जो हुआ ये क्या हुआ आपका इन द प्रेजेंस ऑफ क्वेंचर्स, बट सपोज इन द एब्सेंस ऑफ क्वेंचिंग मेथड, मतलब अब मान लीजिए यहाँ पर इंटरनल और एक्सटर्नल क्वेंचिंग के लिए हम लोगों ने काइनेटिक सॉल्व किया, बट सपोज द क्वेंचर्स आर गोइंग टू बी एब्सेंट, नाउ हियर नॉट क्वेंचर्स आर गोइंग टू बी देयर, देन व्हाट विल हैपन, देन द क्वेंचर्स कॉन्सेंट्रेशन विल गेट जीरो। तो यहाँ पे क्वेंचर्स का अगर क्वेंचर है ही नहीं तो क्वेंचिंग मॉलिक्यूल नहीं है, मतलब ये जो कॉन्सेंट्रेशन दैट गेट्स व्हाट जीरो, देन इक्वेशन बिकम्स व्हाट, सो इन द एब्सेंस ऑफ क्वेंचिंग द फाइ नॉट हम लोग यहाँ पर लिखेंगे, तो फाइ नॉट इज इक्वल टू व्हाट, के वन अपॉन के वन प्लस के टू, बिकॉज ये इज इक्वल टू क्या हो जाएगा जीरो, तो मल्टीप्लीकेशन होगा जीरो, सो वी विल गेट दिस इक्वेशन। सो दीज आर द इन द प्रेजेंस एंड इन द एब्सेंस ऑफ क्वेंचिंग। अब यहाँ पर क्या होता है, नाउ हेंस द रेशियो ऑफ द टू क्वांटम यील्ड, अब क्वांटम यील्ड व्हाट, इन द प्रेजेंस ओके एंड इन द एब्सेंस, हम लोगों ने रेशियो लिया दोनों का, सो दीज आर द व्हाट इन द एब्सेंस एंड दीज आर द इन द प्रेजेंस ऑफ क्वेंचर एंड दीज आर द इन द एब्सेंस ऑफ क्वेंचर, ठीक है। सो क्वेश्चन, सो नाउ फाइव हम लोगों ने यहाँ पे इक्वेशन में डाला, देन इक्वेशन गेट सॉल्व। अब यहाँ पे देखो वन बाय वन आपको सॉल्व करना है। अब यहाँ पे फाइंड आउट देखो क्या है, देखो प्रॉपरली मैं यहाँ पे मेंशन करती हूँ फिर से, के वन अपॉन K1 प्लस के टू डिवाइडेड बाय क्वेंचर्स क्या था आपका, K1 अपॉन K1 प्लस K2 प्लस K3 एंड Q। अब यहां पर देखो ये जो टर्म है ये नीचे आएगा, ये वाला टर्म ऊपर जाएगा, K1 K1 गेट व्हाट कैंसल हो जाएगा आपका, तो बचेगा क्या यहां पर सिर्फ स्टूडेंट K1, ये नीचे आकर ये ऊपर जाएगा, तो देख लीजिए K1 प्लस K2 प्लस K3 कॉन्सेंट्रेशन ऑफ Q डिवाइडेड बाय K1 प्लस K2, ये बचेगा। अब ये देखो K1 प्लस K2, K1 प्लस K2, ठीक है, तो अगर मैंने इसको निकाला आउटसाइड निकाला तो ये क्या हो जाएगा मेरा डिवाइडेड बाय वन गेट कैंसल, तो यहाँ पे लिया मैंने वन प्लस, तो बचेगा यहाँ पे क्या K3 अपॉन, ये इससे भी तो डिवाइड होगा बिकॉज साइन के बीच में प्लस है, सो K3 अपॉन K1 प्लस K2, ये Q यहाँ पर नहीं ये यहाँ पर आएगा, ठीक है, इन बिटवीन, तो ये हुआ K3 अपॉन K1 प्लस K2 कॉन्सेंट्रेशन ऑफ Q, ठीक है। अब इसको हम लोगों ने क्या किया दैट वन अपॉन के वन के टू, अब ये के थ्री जो है क्यू ये मैंने साइड में निकाला और वन अपॉन जो के वन के टू जो टर्म है, ठीक है, उसको मैंने क्या कंसिडर किया एज अ टॉ, सो टॉ हम लोगों ने यहाँ पे साइन डाला, सो यू विल गेट दिस इक्वेशन। नाउ दिस के थ्री टॉ को हम लोगों ने कंसिडर किया एज अ के एस वी, मतलब एस वी का मतलब यहाँ पे स्टर्न वोल्म, सो दीज आर द एक्चुअली बेसिकली द टू साइंटिस्ट हु डिराइव दिस इक्वेशन, सो हम लोगों ने इसको इसे रिप्लेस किया तो हमें इक्वेशन क्या मिला वन प्लस के एस वी कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द क्वेंचर्स, सो दीज आर द इक्वेशन नंबर फोर एंड दीज एक्चुअली स्टूडेंट्स इक्वेशन नंबर फोर इज नोन एज वॉट यूर स्टर्न वोल्म इक्वेशन, वेयर सी के एस वी इज नथिंग बट वॉट यूर के थ्री टॉ एंड टॉ ही आपका यहाँ पर क्या है वन अपॉन के वन प्लस के टू, सो वी रिप्लेसिंग एंड वी फाइनली गॉट द यूर डेरिवेशन पार्ट। सो दिस इज आवर स्टूडेंट्स इज वेरी सिंपल इन द प्रेजेंस एब्सेंस, आपको सिर्फ क्या करना है ये चार केमिकल प्रोसेस लिखने हैं, स्टेडी स्टेट अप्रोक्सीमेशन अप्लाई करो, इक्वेशन को रीअरेंज किया, देन इन द प्रेजेंस ऑफ क्वांटम यील्ड रेशियो लिया रेट ऑफ एमिशन वर्सेस डिवाइडेड बाय रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन, देन इन द एब्सेंस हम लोगों ने निकाला दोनों का क्वांटम यील्ड का रेशियो लिया, देन वी विल गेट हियर स्टर्न वोल्म, सो दीज आर द ओनली फोर प्रोसेस एंड यू कैन वेरी इजिली डिराइव द इक्वेशन। नाउ वी कम टू द प्लॉट बिकॉज आफ्टर सॉल्विंग दिस पर्टिकुलर इक्वेशन ओके, सो यहाँ पर स्टूडेंट जो ये टॉ जो है ये आपका यहाँ पर स्टूडेंट क्या है केएसव मतलब वॉट इट इज यूर स्टर्न वोल्मर कॉन्स्टेंट विच इज एक्चुअली क्वान्टिफाइज द क्वेंचिंग एफिशियंसी ओके, तो ये बहुत जरूरी, इसे हम लोग क्या बोलते हैं स्टर्न वोल्मर कॉन्स्टेंट दैट यू शुड कीप इन माइंड ओवर हियर, ठीक है। नाउ आफ्टर द डिराइविंग द कंप्लीट यूर स्टर्न वोल्मर इक्वेशन मीन्स योर के एस वी आप लोगों ने निकाला लाइफ टाइम निकाला, सो वॉट विल बी द प्लॉट ओवर हियर, सो नाउ जस्ट टेक अ लुक वॉट इज द प्लॉट। अब यहाँ पे देख लो प्लॉट आपका कैसे होगा, नाउ सो इन द ग्राफ ओके द वॉट एवर द ग्राफ नाउ वी आर गोइंग टू बी शो ओवर हियर वी कैन कॉल्ड इट एज वॉट यूर स्टर्न वोल्मर प्लॉट, तो ग्राफ हम लोग किसका निकालेंगे रेशो यील्ड जो हम लोगों ने यहाँ पर लिया था, रेशो किसका लिया था हम लोगों ने टू क्वांटम यील्ड, सो दिस टू क्वांटम यील्ड वर्सेस द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वॉट यूर क्वेंचर्स, प्लॉट निकाला लीनियरली प्लॉट मिला, सो दिस स्लोप एक्चुअली इज इक्वल टू वॉट यूर दिस कॉन्स्टेंट टर्म मीन्स के थ्री टर्म मीन्स स्टर्न वोल्मर कॉन्स्टेंट, तो ये स्टर्न वोल्मर कॉन्स्टेंट इज नथिंग बट वॉट यूर के वैल्यू मतलब के, और ये के की वैल्यू मतलब ये जो हमारा कॉन्स्टेंट जो है डी के कॉन्स्टेंट वही आपका क्या है द डी अपॉन डी टी मतलब द दिस इक्वेशन डिवाइडेड बाय द क्वेंचर्स क्यू इज नथिंग बट द के एंड के इज नथिंग बट द यूर स्टर्न वोल्मर कॉन्स्टेंट, सो यहाँ पर एक थिंग फ्रॉम दिस पर्टिकुलर ग्राफ वी केम टू नो दैट द के एक्चुअली विच इज अ प्रोडक्ट ऑफ क्वेंचिंग रेट कॉन्स्टेंट एंड द रेडिएटिव लाइफ टाइम ओके, सो दिस इज हाउ फ्रॉम दिस प्लॉट वी कैन ऑल्सो कैलकुलेट द
like your quenching efficiency, then quantum yield, then lifetime of the your excited molecule in the absence and in the presence of, means external quenching and the presence of the quenching. So this is how from the slope of the line which is give the K3 tau from which tau can be determined. So ye bhi value hum log determine kar sakte. So that's why this equation are going to be most important. Now after derive the equation, next point will be the question which is based on the Stern-Volmer equation, ki kaun se question aapko aate, because student according to your competitive exam like your GATE exam, then CSIR and NET, aapko pata hai dono exams for the chemistry point of view is most important. So in the GATE also and in the NET examination also, the questions are going to be coming from this kinetic part. So take a look. So this is first question I am taking from the GATE 2009 examination. So question aapko kis tarike se aate pehle dekh lo. तो क्वेश्चन आपको पूछा था गेट 2009 में, द फ्लोरोसेंस लाइफ टाइम ऑफ अ मॉलिक्यूल इन अ सॉल्यूशन इज 10 नैनोसेकंड, इफ द फ्लोरोसेंस क्वांटम यील्ड इज 0.1 देन रेट कांस्टेंट ऑफ फ्लोरोसेंस डीके इज व्हाट. तो आपको यहाँ पे ये कैलकुलेट करना है एंड दीज आर द ऑप्शन इज मेंशन. सबसे पहले स्टूडेंट क्या करना है, वेन एवर यू विल गेट द एनी प्रॉब्लम ऑन न्यूमेरिकल, फर्स्ट राइट डाउन द गिवन डेटा. अब गिवन डेटा यहाँ पर देख लो, पहले तो यहाँ पे क्या दिया, फ्लोरोसेंस लाइफ टाइम इज नथिंग बट वॉट यूर टॉ, तो टॉ F मतलब फ्लोरोसेंस लाइफ टाइम कितना दिया है 10 नैनोसेकंड. 10 नैनोसेकंड मीन 10^-9 मीन 10^-8 सेकंड. ठीक है, इसको किया हम लोगों ने सॉल्व किया, 10^-1 है ना, तो 10^-8 सेकंड मिला. अब सेकंड यहाँ पर आपको क्या दिया है, क्वांटम यील्ड मतलब 5F. तो क्वांटम यील्ड कितना दिया है फ्लोरोसेंस के लिए, तो फ्लोरोसेंस क्वांटम यील्ड हम लोग इससे लिखते हैं 5F विच इज वॉट 0.1. कैलकुलेट क्या करना है, रेट कांस्टेंट के लिए हम लोग सिंबल यूज करते हैं, के किसके लिए, फ्लोरोसेंस डीके मतलब एफ. तो के एफ हमें क्या करना है, कैलकुलेट करना है. इट्स वेरी सिंपल. अब हमें सेकंड सोचना है, फॉर्मूला हमें यहाँ पे कौन सा यूज करना है आफ्टर द गिवन डेटा, सेकंड विल बी द फॉर्मूला. अब फॉर्मूला क्या है, दैट क्वांटम यील्ड ऑफ द फ्लोरोसेंस इज इक्वल टू नथिंग बट वॉट रेट कॉन्स्टेंट एंड यूर लाइफ टाइम ऑफ द फ्लोरोसेंस वेन वी मल्टीप्लाई दिस टूगेदर. तो ये आपको इक्वेशन याद रखना है. तो अब देख लीजिए कि इन द फॉर्मूला में कौन कौन सा डेटा हमें दिया हुआ है. तो हमारे पास क्यू एफ है मतलब 5F है, टॉ एफ है, हमें के एफ निकालना है. तो के एफ मैंने यहाँ पर लिया, दिस इक्वेशन गेट द रेशियो, पुट द वैल्यू 0.1, 10^-8, कैलकुलेट आंसर विल 10^-7. इट्स वेरी सिंपल. तो करेक्ट आंसर आपका कौन सा है, ऑप्शन सी विल बी द योर राइट आंसर. है सिंपल, इतना इजी होता है क्वेश्चन, और गेट 2009 में ये 2 मार्क्स के लिए क्वेश्चन पूछा था आपको. ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं नेट 2019 में भी इस चैप्टर से क्वेश्चन आया था. इट्स वेरी इजी क्वेश्चन, नाउ टेक अ लुक. ये क्वेश्चन आपको पूछा था नेट 2019 में स्टूडेंट, मतलब लास्ट ईयर ही, दैट फोटोकेमिस्ट्री ऑफ अ मॉलिक्यूल एम. मैंने बोला था कहां पर आपको ए दिया जाएगा फिर एम दिया जाएगा, सो दैट इज अ मॉलिक्यूल डजन मीन्स कि कौन सा लेटर वहां पे हम लोग यूज करें, विच इज डिस्क्राइब एज अ मैकेनिज्म. तो ये एलिमेंट्री प्रोसेस दिया है आपको एंड दीज आर द एक्चुअली रेट विच इज गिवन टू यू. तो ये प्रोसेस अभी आपको मैंने डेरिवेशन पढ़ा, सो एज सून एज यू आर लुकिंग एट द एलिमेंट्री प्रोसेस आपको इमीडिएटली पता चल जाएगा कि यहाँ पे कौन कौन से प्रोसेस हो रहे. सो दिस इज योर एक्टिवेशन, एब्जॉर्प्शन हुआ, एक्साइटेड मॉलिक्यूल में गया, देन एक्साइटेड मॉलिक्यूल रिएक्टेड विद द क्वेंचर मतलब ये एक्सटर्नल क्वेंचिंग है, देन एम स्टार अगेन कमिंग बैक टू एंड, तो ये आपका फ्लोरोसेंस है. ठीक है, सो दिस इज एज सून एज यू आर लुकिंग एट द वॉट यूर थिंग्स यू शुड इमीडिएटली आइडेंटिफाई कि यहाँ पे कौन सा प्रोसेस हो रहा है. सो जस्ट टेक अ लुक, सी एम स्टार तो ये एक्टिवेशन है, क्वेंचर्स एक्सटर्नल क्वेंचिंग है, एच न्यू तो ये फ्लोरोसेंस वाला है, और ये आपको रेट दिया हुआ है जैसे हम लोगों ने यहाँ पे रेट निकाले थे. ठीक है, तो ये आपको क्वेश्चन दिया गया. अब सेकंड दिया है आपको इंटरसेप्ट एट क्यू इज इक्वल टू 0 is 4. तो आपको सबसे पहले तो ग्राफ निकालना आना चाहिए. तो इंटरसेप्ट ये कॉन्सेंट्रेशन होता है, 1/इंटेंसिटी रेशियो यहाँ पर है, तो एट द 0 ठीक है इंटरसेप्ट वैल्यू आपको कितनी दी है, ये वैल्यू 4 है यहाँ पर, ये वाला इंटरसेप्ट कितना है 4 दिया है. सो फॉर द इनवर्स ऑफ फ्लोरोसेंस इंटेंसिटी, ओके इनवर्स ऑफ फ्लोरोसेंस इंटेंसिटी मतलब 1/IF, ओके इनवर्स दिया है, सो द 1/IF वर्सेस क्यू प्लॉट ठीक है, इसका इंटरसेप्ट कितना दिया है 4 दिया है, तो हम लोगों ने ये भी निकाला. तो अब कैलकुलेट क्या करना है, द वैल्यू ऑफ आई एब्जॉर्प्शन निकालना क्या है, आई एब्जॉर्प्शन एंड दीज आर द ऑप्शन. तो सबसे पहले सॉल्यूशन में गिवन डेटा आपको पता है क्या क्या दिया हुआ है, प्रोसेस दिया हुआ है, प्लॉट हम लोगों ने निकाला, इंटरसेप्ट वैल्यू हमें दी गई है, हमें निकालना है आई एब्जॉर्प्शन. तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे रेट. अब रेट हम लोग सबसे पहले किसका लिखेंगे, इसका लिखेंगे, बिकॉज हमने क्या करना है, इनवर्स ऑफ फ्लोरोसेंस इंटेंसिटी लेना है. तो फ्लोरोसेंस जो केमिकल प्रोसेस है उसका रेट कितना है, दैट आर इज इक्वल टू 0.2 एम स्टार जो ऑलरेडी दिया हुआ है.
ठीक है, उसका हम लोगों ने रेट लिखा। अब इंटेंसिटी ऑफ फ्लोरेसेंस मतलब वही होगा, सेम ही होगा। सो इंटेंसिटी ऑफ फ्लोरेसेंस इज इक्वल टू व्हाट, दिस इक्वेशन। नाउ आफ्टर गेटिंग दिस इक्वेशन नेक्स्ट विल बी, हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया था, आई ए। सो इंटेंसिटी ऑफ लाइट एब्जॉर्ब विल बी द व्हाट, समेशन ऑफ ऑल द रेट ऑफ द इक्वेशन। तो सेम वे हम लोग यहाँ पे आई ए निकाला हम लोगों ने, तो आई ए आपका यहाँ पे क्या होगा सबसे पहले, सो द रेट ऑफ दिस द प्लस रेट ऑफ दिस, बिकॉज ये हमें क्या करना है, कैलकुलेट करना है। सो आई एब्जॉर्प्शन इज नथिंग बट दी वॉट, समेशन ऑफ ऑल दिस रेट प्रोसेस कंबाइन किया। अब दोनों में देखो एम स्टार मतलब ये एक्साइटेड मॉलिक्यूल, कॉमन ही कॉमन निकाला, बचा क्या आपका के क्यू, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ क्यू 0.2। सो एम स्टार इज नथिंग बट वॉट, आई अपॉन दिस। तो ये हमें इक्वेशन यहाँ पे डिराइव किया, ठीक है। सो आफ्टर गेटिंग दिस हमें लेना क्या है, इंटेंसिटी ऑफ इनवर्स ऑफ फ्लोरेसेंस इंटेंसिटी, ठीक है, ये हमें चाहिए। सो इनवर्स ऑफ फ्लोरेसेंस इंटेंसिटी का मतलब यहाँ पर क्या है, दैट दिस इक्वेशन बिकम्स व्हाट, रिवर्स हम लोग अब उसमें वैल्यू डालेंगे। सो जस्ट टेक अ लुक, सो ये जो वैल्यू है इसका हमें क्या लेना है, इनवर्स लेना है। तो इसका इनवर्स मतलब यहाँ पे क्या होगा स्टूडेंट, दैट वन अपॉन आई एफ नथिंग बट द वन अपॉन 0.2 एम स्टार, बराबर ना, क्योंकि इनवर्स ऑफ फ्लोरेसेंस इंटेंसिटी, तो अब वन अपॉन आई एफ लेना है वन अपॉन, तो देखो वन अपॉन 0.2 लिया मैंने। अब ये जो है एम स्टार, ये वैल्यू क्या आपके एम स्टार ये है, तो ये वैल्यू हम लोगों ने यहाँ पर अगर मैंने डाली तो ये क्या होगा ऊपर जाएगा और आई ए नीचे आएगा। सो दिस इज हाउ वी विल गेट दिस इक्वेशन, आई होप सो यू शुड अंडरस्टैंड। सिर्फ हम लोगों ने उसको क्या किया है, उसमें वैल्यू पुट की है, ठीक है। सो आफ्टर गेटिंग नाउ दिस इनवर्स फर्दर वी सॉल्व, सो वन अपॉन आई ए सेपरेटली हम लोगों ने 0.2 आई ए के, इसको हम लोगों ने क्या किया, कॉन्सेंट्रेशन 0.2 कॉमन है साइड में ले लिया, बिकॉज ये दोनों को डिवाइडेबल है, यहाँ पर प्लस साइन है ना, तो ये 0.2 डिवाइडेड बाय दिस, 0.2 डिवाइडेड बाय दिस, तो यहाँ पे होगा वन अपॉन एनी इक्वेशन, मतलब सेपरेट किया है। सो आफ्टर गेटिंग दिस नाउ दिस इक्वेशन वी आर कंपेयरिंग विद द स्लोप, तो ये हुआ आपका वाई, बिकॉज वाई देखो यहाँ पे क्या है वन अपॉन आई एफ, ये है आपका सी मतलब स्लोप वन अपॉन एब्जॉर्प्शन, ठीक है। ये हुआ आपका एम एक्स, एक्स मतलब ये वैल्यू आपकी हुई क्वेंचर, और ये आपका है स्लोप दैट के अपॉन 0.2 आई। अब यहाँ पे आफ्टर गेटिंग दिस वैल्यू आई एब्जॉर्प्शन इज नथिंग बट वॉट यूर वन अपॉन 4 इजिले, तो इसका हम लोगों ने डायरेक्टली निकाला, सो 1/4 मतलब कितना स्टूडेंट 0.25, सो करेक्ट आंसर कितना है 0.25। तो अब क्वेश्चन यहां पर ये है, ठीक है, कि मतलब एज सून एज वी आर गोइंग टू बी लुकिंग एट दिस पर्टिकुलर इक्वेशन वी कैन वेरी इजिली डिराइव द दैट, यहाँ पे 4 तो दिया हुआ है तो ये हमें पता ही चल रहा है, हमें वैल्यू निकालनी है एब्जॉर्प्शन, तो हम लोग डायरेक्टली यहाँ से भी निकाल सकते हैं दैट 1/4 इज नथिंग बट द 0.25। तो हम लोगों ने ये सारी चीजें यहाँ पे क्यों सॉल्व की, बराबर, ये क्वेश्चन यहाँ पे आता है बहुत सारे बच्चों के माइंड में। बट द थिंग इज दैट फर्स्ट ऑफ ऑल कि ये प्लॉट जो यहाँ पर बना है ये हम लोगों ने गिवन डेटा से निकाला था, बट टू डिराइव दिस प्लॉट की वैल्यू कहाँ से आया, तो ये हमें सारी चीजें यहाँ पे समझना थ्योरेटिकल पॉइंट में जरूरी है, बस कॉम्पिटेटिव एग्जाम इट इज नॉट नेसेसरी। बट आप अगर बीएससी और एमएससी के एग्जाम को अगर ये क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हो तो आपको ये पूरा स्टेप बाय स्टेप ये पूरा न्यूमेरिकल सॉल्व करना पड़ेगा, सो दैट इज आई एम गोइंग टू बी सॉल्व दिस कम्प्लीटली, दैट्स इट। अब आफ्टर द नेट 2019 द वन मोर क्वेश्चन इज गोइंग टू बी कमिंग इनटू द नेट 2014 का मैंने क्वेश्चन लिया हुआ है, सो नाउ जस्ट टेक अ लुक व्हाट इज द क्वेश्चन दे आस्क। सो द फ्लोरोसेंस लाइफ टाइम ऑफ अ मॉलिक्यूल इन अ सॉल्यूशन इज 5×10⁻¹ सेकेंड, द सम ऑफ ऑल द नॉन रेडिएटिव रेट कॉन्स्टेंट मीन समेशन ऑफ दिस नॉन रेडिएटिव रेट कॉन्स्टेंट फॉर द डीके एक्साइटेड स्टेट इज 1.2×10⁸ सेकेंड इनवर्स, द फ्लोरोसेंस क्वांटम यील्ड ऑफ द मॉलिक्यूल, तो फ्लोरोसेंस क्वांटम यील्ड पूछा है, मतलब ये हुआ फ्लोरोसेंस क्वांटम यील्ड, इसका हमें क्या करना है कैलकुलेशन करना, दिया क्या है देखो फ्लोरोसेंस लाइफ टाइम दिया है कितना 5×10⁻¹ और नॉन रेडिएक्टिव रेट कॉन्स्टेंट दिया है कितना 1.2×10। अब नॉन रेडिएक्टिव जो रेट कॉन्स्टेंट जो होता है इट इज द व्हाट समेशन ऑफ योर इंटरनल कन्वर्जन एंड इंटर सिस्टम क्रॉसिंग, इनका समेशन होता है, ठीक है, तो ये थ्योरी का पार्ट है, तो ये आपको याद रखना है दैट समेशन ऑफ नॉन रेडिएटिव रेट कॉन्स्टेंट इज नथिंग बट द समेशन ऑफ के आई सी प्लस के आई एस सी, ठीक है, आई सी मतलब इंटरनल कन्वर्जन एंड इंटर सिस्टम क्रॉसिंग, ठीक है। अब आफ्टर गेटिंग दिस हमें ये वैल्यू निकालना है, तो इसके लिए फॉर्मूला कौन सा है पहली बात, तो फॉर्मूला इसके लिए ये होता है दैट क्वांटम यील्ड ऑफ फ्लोरोसेंस इज नथिंग बट दी व्हाट रेट कॉन्स्टेंट ऑफ फ्लोरोसेंस डिवाइडेड बाय दी टोटल नॉन रेडिएटिव, तो ये हुआ रेडिएटिव और ये हुआ नॉन रेडिएटिव। अब यहाँ पे देख लो केव जो वैल्यू आपको यहाँ पर अकॉर्डिंग टू दिस फॉर्मूला आपके पास अवेलेबल नहीं है, बट आईसी एंड आईसी ये वैल्यू तो आपको यहाँ पर अवेलेबल है, तो पहले हमें क्या निकालना है केएफ, तो केएफ वैल्यू के लिए आपको फॉर्मूला पता होगा जो हम लोगों ने अर्लियर न्यूमेरिकल में यूज किया था, तो केएफ का फॉर्मूला क्या होता है टॉ एफ से भी हम लोग उसको इजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं,
see over here that what क्वांटम यील्ड ऑफ फ्लोरोसेंस इज नथिंग बट केएफ इनटू टॉय एफ, बट क्वेश्चन इधर हमें ये भी निकालना है ये भी निकालना है. तो अभी यहाँ पे हमें जो फॉर्मूला लगेगा वो ये लगेगा दैट फ्लोरोसेंस लाइफ टाइम ओके इट इज एक्चुअली इन्वर्जन, मतलब इन्वर्स ऑफ व्हाट यू आर केएफ केआईसी एंड केआईसी. तो इसे हम लोग बोलते हैं फ्लोरोसेंस लाइफ टाइम. तो ये इक्वेशन भी यहाँ पे बहुत जरूरी है कि वो क्या है. अब यहाँ पर देख लो टॉय एफ वैल्यू हमारे पास है, केआईसी और केआईसी नॉन रेडिएटिव रेट कांस्टेंट वैल्यू भी हमारे पास है. तो हमें आईएफ निकालना है केएफ निकालना है. तो केएफ हमने यहाँ पे लिया, सारी वैल्यूज को हम लोगों ने अरेंज किया, कैलकुलेशन किया, वी विल गेट हियर आंसर 0.8 × 10⁸. अब ये कैलकुलेशन कैसे है, सी सिंपल यहाँ पे क्या करना है आपको, जो केएफ है यहाँ पर लिया प्लस केआईसी प्लस केआईएससी ठीक है इज इक्वल टू 1/ टॉय एफ. ये यहाँ पे जाएगा, ये यहाँ पे टॉय एफ कितना है 5 × 10⁻¹ ना स्टूडेंट. तो 1/5 मतलब यहाँ पे क्या होता है 2 × 10⁻¹ सेकेंड आया. तो ये आपका आया ये वैल्यू. अब यहाँ पर देख लो के आई सी की वैल्यू हमारे पास ये है ना, तो यहाँ पे क्या होगा के एफ प्लस ये वैल्यू कितनी यहाँ पर 1.2 × 10⁸ ओके, और यहाँ पे 2 × 10⁻¹ सेकेंड. अब ये के एफ होगा, ये वैल्यू यहाँ पर आएगी तो क्या होगी माइनस होगी. सो 2 − 1.2 बचेगा कितना 0.8, 10⁸ − 9 गए कॉमन लिया, इसको मैंने कन्वर्ट किया तो कितना बचेगा 10⁸ निकलेगा. तो आंसर जो मिलेगा फाइनली मुझे कितना मिलेगा, ये मिलेगा. जस्ट सिंपल कैलकुलेशन, नथिंग एल्स. अब ये मिला के एफ, तो अब डाल द वैल्यू आपके पास है. के एफ वैल्यू कितना मिला 0.8 × 10⁸. के एफ फिर से लिखा के आई सी एंड के आई सी प्लस साइन है. अब यहाँ पे कैलकुलेशन करो 0.8, यहाँ पर से मैंने 10⁸ को कॉमन निकाला, 10⁸ गेट कैंसर, 0.8 + 1.2 जो है कैलकुलेशन किया 2, कैलकुलेट करो सो यू विल गेट फाइनल वैल्यू ओवर योर व्हाट स्टूडेंट, कितना मिलेगा आपको 0.4. तो देख लीजिए करेक्ट ऑप्शन 1, 2, 3, 4 सी विल बी द राइट ऑप्शन. सो दिस इज हाउ द, तो ये एक्चुअली क्वेश्चन आया था 4 मार्क्स के लिए ठीक है. ये भी क्वेश्चन आपको आया था 4 मार्क्स 2 मार्क्स या 4 मार्क्स के लिए 2019 में ठीक है. सो दिस इज हाउ फ्रॉम द लाइक स्टर्न वोल्मर इक्वेशन फ्रॉम द फोटोकेमिस्ट्री चैप्टर, दीज आर द क्वेश्चन एंड दीज आर द एक्चुअली डेरिवेशन पार्ट इन योर थेरी चैप्टर विल बी आस्किंग. सो दिस इज द मोस्ट एक्चुअली इम्पोर्टेंट टॉपिक फ्रॉम द योर फोटोकेमिस्ट्री चैप्टर. सो इफ यू हैव स्टिल एनी डाउट रिगार्डिंग द डेरिवेशन एज वेल एज द न्यूमेरिकल्स, सो यू शुड आस्क मी, आई डेफिनेटली रिजोल्व योर ऑल द प्रॉब्लम. सो वंस अगेन स्टूडेंट थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो. इफ यू रियली लाइक दिस वीडियो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब अस. एंड वन मोर थिंग, यूर कमेंट्स आर गोइंग टू बी मोस्ट इम्पॉर्टेंट बिकॉज फ्रॉम यूर कमेंट्स आई शुड नो दैट जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ आपको समझ में आ रहा है. सो कमेंट ऑन द सेशन दैट वेदर यू आर अंडरस्टैंड और नॉट ओके. सो थैंक यू सो मच एंड कीप स्टडिंग.